मैं अखिलेश प्रजापति और मेरे पास में बैठे मेरे पिताजी श्री काशीराम प्रजापति। मेरे पिताजी की तबीयत पिछले 4-5 वर्षों से बहुत ख़राब थी। सांस की प्रॉब्लम है, खांसी हो रही है, बार बार फीवर आ रहा था, जिसके वजह से काफ़ी समय तक मुझे बीमारी से ग्रसित रहे और अधिक समय तक एलोपैथिक ट्रीटमेंट देने के बाद भी अनेक डॉक्टरों को दिखाया, लेकिन कोई भी लाभ नहीं हुई। इसके बाद मैंने डॉक्टर विश्वगुरु चौधरी की वीडियो देखी, जिसमें उनकी DIP डाइट का फॉर्मूला मुझे मिला, जिसका उपयोग मैं लगभग अपने पिताजी को 2 साल से करा रहा हूँ। आज तक 2 साल से अब मेरे पिताजी पूरी तरह से स्वस्थ हैं। इनकी कंडीशन इस तरह हो गई थी कि ये लेटरिन पेशाब तक बिस्तर पर कर रहे थे और कंडीशन बहुत ख़राब थी। आज मेरे पिताजी की तबीयत पूरी तरह से ठीक है और स्वस्थ है। मैं डॉक्टर विश्वगुरु चौधरी का धन्यवाद करना चाहूँगा और ऐसे ही डॉक्टर हमारे देश की समाज सेवा के लिए महत्वपूर्ण है। इसी तरह से सेवा का योगदान हमारे समाज के लिए सराहनीय हो सकता है और मैं डॉक्टर विश्वगुरु चौधरी का धन्यवाद करना चाहूँगा कि इनकी DIP डाइट से आज मेरे पिताजी पूरी तरह से स्वस्थ हुए हैं। जो अभी आपके पास में है उनसे भी मैं बात कराऊँगा। थोड़ा कैमरा इनके पास कीजिए, ये भी बात करेंगे। अगर आपको मेरे बताए हुए DIP डाइट, नाइस प्रोटोकॉल या पोस्चरल मेडिसिन से कभी कोई लाभ मिला है और अगर आप मुझे सपोर्ट करना चाहते हैं तो आप अपना एक वीडियो टेस्टिमोनियल मुझे व्हाट्सएप कीजिए 9871186229 पर। धन्यवाद।